जीप कंपास, इसका फुल इंजन, ये तो इसका फुल इंजन है। ये इसका हेड का काम, हाथ में तो पैसा देना है, आपको कैश देगा। सनी लेवन नीचे बात ठीक है। तू नीचे से ले, नीचे से बिल्कुल बारीकी जा और नीचे। नहीं बोला, हल्के ले लेना, हल्के से घुमा के खोल ले। जल्दी कर ले। नंबर कौन सा? रोक लिए, बाद में निकाल। अच्छा ठीक है, एक को सेल्फ कह रहा है, ठीक है। चलो।
अल्फा नहीं बोल रही। लंबा मारो। चला चलो दोबारा। चलो लाइट गई मोबाइल की। कौन सी वाला? चली गई लाइट। मेरे तुम्हारे चाहिए मैंने कोई और बनाते हो ठीक है। कोई 2 नंबर की बात बतानी है। अरे सुनील भाई, अरे भैया तो डर गए हैं भाई, हमारे मनोरंजन के लिए है यो भैया। अरे भोसड़ी सनी भाई अभी आ रहे हैं। गया था वो तेरा साल। चल इसको जाके पैसे बताइए, पूरी साइड डैमेज है देखा। टेंशन ले जाके छक्के पे खड़े हो गए। ना ले जाने ना आने दे, कहीं भी ना जाने दे। दिमाग खराब कर दिया मेरा। तो खाया होगा। नहीं खराब हो गया। ये तूने 2